दोस्तों सब्सक्राइब करो टेक्नोबाज को और प्रेस करो इस घंटे को ताकि आप देख पाओ वीडियोस सबसे पहले। हे व्हाट्सअप पीपल, कैसे हैं आप सभी। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कौन सा माइक्रोफोन आपके चैनल के लिए सबसे बेस्ट है और कौन सा माइक्रोफोन आपको खरीदना चाहिए अपने बजट के हिसाब से। मैं आपको इस ईयरफोन के इनबिल्ट माइक्रोफोन के बारे में भी बताऊंगा, ऑडियो टेक्निका के माइक्रोफोन के बारे में भी बताऊंगा और सैमसंग भी, और मैं ये जो क्लिप यूज कर रहा हूँ उसके बारे में भी, कौन सा आप लेना चाहेंगे, किसकी वॉइस क्वालिटी अच्छी है और किसके लिए आपको जाना चाहिए, सब जानेंगे इस वीडियो में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। दिस इज अयान एंड यू आर वाचिंग मी ऑन चैनल टेक्नोबाज। अगर आप इंडोर शूटिंग कर रहे हैं या फिर किसी चीज का रिव्यू बना रहे हैं, शांत जगह पे आप शूटिंग कर रहे हैं, अपने रूम के अंदर शूटिंग कर रहे हैं या स्टूडियो में, तो ये क्लिप माइक्रोफोन आपके लिए बेस्ट है। या फिर एक ये ईयरफोन जो माइक्रोफोन है, ईयरफोन के अंदर इनबिल्ट माइक्रोफोन है, वो आपके लिए बेस्ट है कि इस जगह पे इतनी नॉइज नहीं होती है। तो ये जो माइक्रोफोन है आपके लिए बेस्ट है, इससे आप अच्छे से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और इसकी जो वॉइस क्वालिटी है बिल्कुल सही है। अभी जो आप वॉइस क्वालिटी सुन रहे हैं, जो वॉइस सुन रहे हैं, ये है क्लिप माइक्रोफोन की जो मैं अभी यहाँ यूज कर रहा हूँ। तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने इस माइक्रोफोन के बारे में। यह है ऑडियो टेक्निका का माइक्रोफोन। अगर आपका कोई इंटरव्यू चैनल है और आप बाहर में कहीं शूट करते हैं तो यह माइक्रोफोन आपके लिए बेस्ट है। तो इस माइक्रोफोन का भी आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए अब आपका ज्यादा टाइम ना लेते हुए अपने सारे माइक्रोफोन के बारे में मैं आपको बता देता हूं और इन सब का रिव्यू टेस्ट करा देता हूं कि इनकी आवाज कैसी आ रही है। यहाँ पे ये देखिए सैमसंग का एक माइक्रोफोन है जिसे मैं यूज करता हूँ ऑलमोस्ट डबिंग के लिए। तो इससे डबिंग बहुत अच्छी होती है और आप ऐसे शूटिंग के दौरान भी इस माइक्रोफोन का यूज कर सकते हैं, बट इसके लिए आपको कंप्यूटर या लैपटॉप की जरूरत पड़ सकती है क्योंकि ये माइक्रोफोन यूज होता है ऑडासिटी रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर में। तो वहां जो आपकी वॉइस है इससे रिकॉर्ड होगी। तो मैं कुछ लाइंस पढ़ूंगा और माइक्रोफोन टाइम टू टाइम चेंज होता रहेगा और वो जो चेंज माइक्रोफोन होगा यहाँ नीचे में लिखा जाएगा कि आप इस माइक्रोफोन की आवाज सुन रहे हैं या फिर क्लिप माइक्रोफोन की आवाज सुन रहे हैं या फिर इसकी आवाज सुन रहे हैं, ये जो है सैमसंग का या फिर ईयरफोन का। तो ये टाइम टू टाइम यहाँ नीचे लिखाता रहेगा और आप वहां से जान सकते हैं कि कौन से माइक्रोफोन की आवाज आप अभी सुन रहे हैं और कौन से माइक्रोफोन की आवाज आपको अच्छी लगी, तो आप उसके लिए जा सकते हैं। मैं सारे माइक्रोफोन के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं पढ़ देता हूं आपके लिए कुछ लाइंस। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। देयर आर टू मेजर टाइप्स ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। These are low level languages and high level languages. Low level languages are further divided into machine language and assembly language. Programming languages. There are two major types of programming languages. These are low level languages and high level languages. Low level languages are further divided into machine language and assembly language. Low level languages. The term low level means closeness to the way in which the machine has been built. Programming languages. There are two major types of programming languages. These are low level language and high level languages. Low level languages further divided into machine language and assembly language. Low level languages. तो अभी जो आप वॉइस मेरी सुन रहे हैं, ये सुन रहे हैं सैमसंग के गो माइक से। इसे मैंने लगा रखा है अपने स्टैंड पे और इसके आगे है ये पॉप फिल्टर। पॉप फिल्टर जो आपके मुंह से एयर निकलती है उसे रोकने के लिए होता है और ये जो माइक की वॉइस है ये है सैमसंग गो माइक की। इसके लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप देख सकें, जान सकें कि इसकी आवाज़ कैसी है। अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये सैमसंग गो माइक की आवाज़ है और ये जो रिकॉर्ड होता है डायरेक्ट कैमरे में रिकॉर्ड नहीं होता है, ये पीसी में रिकॉर्ड होता है। इसके लिए सॉफ्टवेयर यूज़ होता है ऑडासिटी या फिर आप कोई भी एक रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं। तो इस माइक को आप यूएसबी से कनेक्ट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर पे और ऑडासिटी पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं और आप उसे अपने वीडियो के साथ सेट कर सकते हैं। तो इसकी जो वॉइस है आप अभी जो सुन रहे हैं ये है सैमसंग का गो माइक और आप इसे खरीद सकते हैं अमेजन से। मैं लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेजन की सारे प्रोडक्ट्स की, और जो भी आप प्रोडक्ट खरीदें वो अमेजन से ही खरीदें क्योंकि अमेजन पे जो प्रोडक्ट रहते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स के वो बिल्कुल बेस्ट और बिल्कुल जेन्युइन प्रोडक्ट रहते हैं क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड वेबसाइट है और ये सिर्फ इंडिया ही में नहीं लोग अमेजन से खरीदते हैं, अमेजन से काफ़ी लोग हर जगह से खरीदते हैं। तो मैं सारी लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप वहाँ से परचेज कर सकें। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को और शेयर करें इस वीडियो को अपने साथी यूट्यूबर्स को देखने के लिए। सो दैट्स इट फॉर टुडे। दिस इज अयान साइनिंग आउट।